Hello everyone, I welcome you all back to this online learning platform with me. I am Shyam Panchal from Takshila Model Senior Secondary School. So students, today I am back here with a very important topic for you. And this time the topic that I'm going to discuss with you forms the basis of English language. As far as I think, this is the topic which has much been awaited by you. So the present day topic is tenses. Without the knowledge of tenses, you cannot understand English language. If you want to frame your own sentences, you just should have what? The knowledge of structures of this language. And the knowledge of the structures of this language is composed of tenses. So let us now begin our chapter without wasting any moment. I bet that you will enjoy this session with me. Apart from this, I'll be giving you some quick hints that will help you frame your own sentences, and you will be able to fill up the blanks based on forms of verbs, right? And you'll be able to find errors based on forms of verbs, right? For different classes, I think. So now let's begin our present day topic. So students, we have forms of verbs and concept of time. When we add forms of verb and concept of time together, we get tense, right? So, tense kya hota hai? Jab hum form of verb aur concept of time dono ko mila dete hain, to hume kya mil jata hai? Hume tense mil jata hai. Sabse pehle hum ye sikhenge ki forms of verbs kya hoti hai, right? We have already learnt about 5 forms of verbs, right? Maybe you have read or heard about 3 forms only, right? But there are 5 forms. 5 forms verbs होती हैं. मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के ऊपर, और उसमें मैंने बताया था कि किस तरीके से वर्ब्स की 5 फॉर्म्स होती हैं, राइट. सो हियर अगेन आई एम गोइंग टू डिफाइन एंड एक्सप्लेन हाउ देयर आर 5 फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स. सो पहली फॉर्म, फॉर एग्जाम्पल, आई हैव टेकन गो. गो मीन्स जाना, राइट. सो गो फर्स्ट फॉर्म, वेंट सेकेंड फॉर्म, गॉन थर्ड फॉर्म, गोइंग fourth form. Means fourth form of the verb is actually a combination of first form of verb plus ing form, right? When you just do what? When in the first form of verb you just add ing, you get what? Fourth form of verb, right? You get what? Fourth form of verb. There are many verbs like, for example, we take eat. Eat means khana. When we add ing to this verb, we have eating, right? And this is called what? Fourth form of the verb. So almost every verb in English can be transformed into fourth form of verb by adding ing to it, right? And there is a certain use of this verb. Is verb ka bhi apna ek prayog hota hai, and it is very important. For example, there is a sentence written in front of this going verb. Amit is writing a letter, right? So here the verb is writing, but it is not coming along. Ye akeli nahi aa rahi hai, iske sath is bhi aa raha hai. So ye is के साथ मिलकर के राइटिंग एक टेंस बनाती है, राइट. अमित इज राइटिंग अ लेटर, और ये जो है इसका ये हमें शो कर रहा है कि अमित जो है अभी एट द टाइम ऑफ स्पीकिंग अमित को हम देख रहे हैं और वो लेटर को लिख रहा है, राइट. अभी मैं आगे वाले टॉपिक में स्टेट ऑफ एक्शन की बात करूंगा, और उसमें मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरीके से ये सेंटेंसेस डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म ले लेते हैं, और किस तरीके से ये वर्ब्स जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स में यूज होती हैं, राइट. इधर फिफ्थ फॉर्म जो है हमारी वो गोज है. जैसा मैंने अभी आपको बताया कि फर्स्ट फॉर्म में जो हम आई एन जी को एड करते हैं, सो वी गेट वॉट? वी गेट फोर्थ फॉर्म ऑफ द वर्ब. सिमिलरली जब हम फर्स्ट फॉर्म में एस और ई एस को एड करते हैं, तो हमें क्या मिलता है? वी गेट फिफ्थ फॉर्म ऑफ वर्ब, राइट. लेट अस टेक एन एग्जाम्पल. हम एक वर्ब लेते हैं, दैट मीन्स स्लीप, राइट. स्लीप का मतलब सोना होता है. सो हमने स्लीप वर्ब लिया, एंड वेन वी एड एस और ई एस टू दिस वर्ब, बट वी विल एड ओनली एस टू दिस वर्ब, राइट. आई टेल यू द रीजन. सो जब हम स्लीप में एस जोड़ते हैं तो हमें मिलता है स्लीप्स, एंड दिस इज कॉल्ड वर्ड. दिस इज कॉल्ड फिफ्थ फॉर्म ऑफ वर्ब, राइट. अभी मैंने आपको बताया कि हमने इसमें एस जोड़ा है, हमने इसमें ई एस क्यों नहीं जोड़ा है. द रीजन इज दैट वी हैव सर्टेन वर्ब्स विच एंड इन एस एच, देन देर इज ओ, राइट, एंड देन देर इज डबल एस एटसेट्रा. सो ऐसी वर्ब्स जिनके एंड में एस एच ओ डबल एस, राइट, ये सभी चीजें आती हैं, उनके अंदर हम क्या करते हैं? हम उनमें ई एस लगाते हैं, ना कि एस लगाते हैं. फॉर एग्जाम्पल, वी हैव अ वर्ब ब्रश, राइट,
सो ब्रश में SH आता है लास्ट में, इसलिए हमने इसमें ES लगाया है, राइट? एंड देन वी हैव गो, राइट? गो एंड होता है O से, दैट इज व्हाई वी हैव एडेड ES. देन देयर इज डबल S कम्स इन, व्हिच वर्ब? यस, मिस. मिस इज अ वर्ब, MISS. देयर इज किस, राइट? सो इन दीज वर्ब्स वी ऐड व्हाट? ES, राइट? सो दिस इज द लॉजिक, वी ऐड S और ES, राइट? सो फिफ्थ फॉर्म ऑफ वर्ब के अंदर हम कैसे फिफ्थ फॉर्म गेट करते हैं? वी जस्ट नीड टू ऐड एस और यस टू द वर्ब. टू विच फॉर्म ऑफ द वर्ब? टू फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. जब हम पहली फॉर्म में एस और यस जोड़ते हैं तो हमें फिफ्थ फॉर्म मिलता है, राइट? अभी हमने ये पढ़ा कि ये क्या है फॉर्म्स, राइट? अभी हम ये देखते हैं कि गो का यूज हमने इस सेंटेंस से पढ़ा, अमित एंड सुमित राइट अ लेटर. यानी कि जो वर्ब होती है, जो वर्ब होती है वो अपने सब्जेक्ट के हिसाब से सेंटेंस में लगाई जाती है, राइट? बेशक से वो वर्ब हो या हेल्पिंग वर्ब हो. वर्ब और हेल्पिंग वर्ब बोथ आर यूज्ड अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट, राइट, ऑफ द वर्ब और हेल्पिंग वर्ब. सो वर्ब और हेल्पिंग वर्ब को उसके सब्जेक्ट के अनुसार यूज किया जाता है, राइट? अब अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हम वर्ब भी सिंगुलर लगाएंगे, और अगर हमारा सब्जेक्ट प्लूरल है तो हम वर्ब भी प्लूरल लगाएंगे. दिस टॉपिक आई हैव एक्सप्लेन्ड वेरी वेल इन द टॉपिक सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, राइट? यू शुड वॉच दैट वीडियो ऑल्सो. लिंक इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो. सो सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो हम सिंगुलर वर्ब लगाएंगे, और सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो हम प्लूरल वर्ब लगाएंगे. सिमिलरली वी कैन सी दैट अमित एंड सुमित हियर, नाउ दिस सब्जेक्ट बिकम्स मोर देन वन, राइट? अमित एंड सुमित आर टू पर्सन, सो ये सब्जेक्ट प्लूरल हुआ, इसलिए हमने फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का यूज किया. लेट मी हियर टेल यू, फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब का जो नंबर होता है वो हमेशा प्लूरल होता है, राइट? और सिंगुलर वर्ब को, इस वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए, यानी कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, क्योंकि हमें पता है कि प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, बट सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम फर्स्ट फॉर्म यूज नहीं करेंगे, क्योंकि फर्स्ट फॉर्म प्लूरल वर्ब है. तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे, और इस वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए हम उसमें या तो एस या ई एस जोड़ देते हैं, और उसके बाद ये वर्ब सिंगुलर बन जाएगी, और फिर हम इसमें सिंगुलर सब्जेक्ट यूज कर लेंगे. फॉर एग्जाम्पल, फिफ्थ फॉर्म ऑफ वर्ब सिंगुलर होती है, अमित सिंगुलर नाउन है, दैट इज व्हाई वी हैव यूज्ड राइट्स विद अमित. अमित के साथ हमने राइट्स का यूज किया है, व्हेयरएज हमने अमित और सुमित के साथ केवल राइट का यूज किया है, राइट? सो सुमित राइट्स अ लेटर, व्हेयरएज अमित एंड सुमित राइट अ लेटर. दिस इज द सिंपलेस्ट, दिस इज द सिंपल डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस बिटवीन फर्स्ट फॉर्म एंड फिफ्थ फॉर्म ऑफ द वर्ब, राइट? अब एक चीज और हम यहां समझ लेते हैं कि हमारी फर्स्ट फॉर्म एंड फिफ्थ फॉर्म, मींस फर्स्ट फॉर्म एंड फिफ्थ फॉर्म दोनों ही प्रेजेंट टेंस में यूज होती हैं. कौन से टेंस में यूज होती हैं? प्रेजेंट टेंस में, राइट? आगे बढ़ते हैं. सेकंड फॉर्म जो वर्ब की होती है, दैट इज स्पेसिफिकली यूज्ड इन पास्ट टेंस, राइट? सो स्पेसिफिकली ये जो है पास्ट टेंस में यूज होती है. फॉर एग्जाम्पल, अमित रॉट अ लेटर, अमित ने एक लेटर लिखा, राइट? मीन्स दिस एक्शन वॉज कंप्लीटेड इन पास्ट, राइट? सो ये पास्ट टेंस को शो करती है, सेकंड फॉर्म, सेकंड फॉर्म यूज्ड फॉर पास्ट टेंस, राइट? नाउ लेट अस मूव ऑन टू थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब. थर्ड फॉर्म जो वर्ब है वो हमारी तीनों फॉर्म, तीनों ही टेंसेस में यूज होती है, आई मीन तीनों टाइम्स में यूज होती है. इट कैन बी यूज्ड इन प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर. इट कैन आइदर बी यूज्ड इन प्रेजेंट और पास्ट और फ्यूचर, तीनों में यूज हो जाती है, राइट? तो यहां पर हम ये कह सकते हैं कि हमारी थर्ड फॉर्म ऑफ जो वर्ब है वह भी प्रेजेंट टेंस में यूज होती है, यानी तीनों टेंसेस में यूज हो जाती है. कौन सी? थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, राइट? अब हम बात करते हैं फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब की. फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब भी हमारी तीनों टेंसेस में यूज होती है. एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, यहां एक एग्जाम्पल प्रेजेंट टाइम का लिखा हुआ है. ये देखिए, अमित हैज रिटन अ लेटर, ये प्रेजेंट टाइम को शो कर रहा है. हैज और हैव जो वर्ब्स होती हैं, हेल्पिंग वर्ब आई हैव रिटन हियर, वो प्रेजेंट टाइम के लिए आती हैं. तो अमित हैज रिटन अ लेटर मींस अमित ने लेटर को लिखा है. प्रेजेंट टेंस अगर मैं यहां हेड कर देता हूं तो ये पास्ट टेंस में चली जाएगी, वर्ब की फॉर्म अभी भी थर्ड ही रहेगी. अगर मैं यहां विल हैव कर देता हूं तो वर्ब की फॉर्म थर्ड ही रहेगी, बट मीनिंग चेंज हो जाएगा और टाइम आपका फ्यूचर चला जाएगा, राइट? सो अमित हैज रिटन अ लेटर प्रेजेंट टाइम, अमित हैड रिटन अ लेटर पास्ट टाइम, अमित विल हैव रिटन अ लेटर ये फ्यूचर में चला जाएगा. यानी कि हम सीधा ये समझते हैं कि थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब इसमें यूज होगी, केवल हेल्पिंग वर्ब आपकी बदलती रहेगी, राइट? सो थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब हमारी तीनों टेंसेस में यूज होती है. सिमिलरली
आपकी आईएनजी फॉर्म जो है फोर्थ फॉर्म वर्ब है वो भी तीनों टेंसेस में यूज होती है। जैसे कि अमित इज राइटिंग अ लेटर, प्रेजेंट टाइम को शो कर रहा है, अमित एक पत्र लिख रहा है, राइट। हम ये कह सकते हैं अमित वॉज राइटिंग अ लेटर, क्योंकि ये हेल्पिंग वर्ब इज है तो इसका पास्ट आपका वॉज होता है, लेकिन आईएनजी तो तब भी वही रही, राइट। सो हम ये कह रहे हैं कि अभी ये प्रेजेंट टाइम में यूज हो रही है, वॉज कर देंगे तो पास्ट टाइम में यूज होगी, एंड विल भी कर देंगे तो ये फ्यूचर में होगी। क्या बनेगा? अमित विल बी राइटिंग अ लेटर। सो चेंजेस कहां पर हो रहा है? Changes taking place in the helping verb, right? This verb remains constant. ये as it is रहेगी, right? Helping verb में आपका change होगा, इसमें भी और इसमें भी. So third form, आपकी ing form जो fourth form of verb है, वो भी तीनों tenses में use होती है, right? लेकिन आपकी first form और fifth form केवल और केवल present time में, यानी कि present tense में use होगी. ये past और future में नहीं होती है, right? Second आपकी only past में होगी. और थर्ड फॉर्म और फोर्थ फॉर्म आपकी तीनों टेंसेस में यूज होंगी, राइट। तो हमने अभी फॉर्म्स ऑफ वर्ब को यहां समझा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ, राइट। अब नीचे मैंने यहां लिखा हुआ है फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स, यानी फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स वो भी है लेकिन वो एक्शन को शो करती है, इनके अंदर एक्शन होता है। अब वर्ब्स वो कौन सी होती है जो एक्शन को शो करती है? बेसिकली वो सभी वर्ब्स जिनकी तीन जिनकी पांच फॉर्म्स आप बना सकते हैं उनको हम एक्शन डिनोटिंग वर्ब्स कहते हैं, जैसे कि प्ले, ईट, सिंग एंड आपका हो गया रन, राइट। ये सभी इनके अंदर एक्शन हो रहा है तो ये एक्शन को दिखाने वाली वर्ब्स है और इनकी तीनों इनकी ये पांचों फॉर्म बन सकती हैं, जैसे कि सिंग हो गया आपका सिंग, सेंग, संग, राइट, एंड सिंगिंग, एंड देन देयर कम्स सिंग्स, राइट। इसी तरीके से अब हमारी फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स के अंदर स्टेट को शो करने वाली वर्ब्स आती हैं जिनको हम हेल्पिंग वर्ब्स बोलते हैं। हेल्पिंग वर्ब्स आपकी ये होती हैं, प्रेजेंट को शो करने वाली हेल्पिंग वर्ब्स इज एम आर होता है, राइट। पास्ट को शो करने वाली आपकी जो हेल्पिंग वर्ब्स हैं वो आपकी वाज अ वर्ब होती है, एंड प्रेजेंट को दोबारा शो करने वाली हेल्पिंग वर्ब हैज हैव होती है, पास्ट को हैड शो करती है, डू डस प्रेजेंट टाइम और विल शैल फ्यूचर को शो करती है। अब स्टूडेंट्स हमें ये समझना है कि इन हेल्पिंग वर्ब्स और इन मेन वर्ब्स को कंबाइन करने से हमारे पास चार टेंसेस हमारे सामने आते हैं, राइट। इनडेफिनिट, कॉन्टिन्यूस, परफेक्ट एंड परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, राइट। अभी इन्हीं के बारे में हम अब इस वाले टॉपिक में पढ़ेंगे। सो स्टूडेंट्स हियर वी हैव स्टेट ऑफ एक्शन। बिफोर आई टेल यू अबाउट स्टेट ऑफ एक्शन, लेट मी टेल यू दैट इन दिस लेक्चर टुडे वी विल डिस्कस ओनली द प्रेजेंट टेंस, राइट। केवल प्रेजेंट टेंस हम लोग पढ़ने वाले हैं आज के इस लेक्चर में। सो आइए हम सीखते हैं स्टेट ऑफ एक्शन क्या होता है। स्टेट ऑफ एक्शन सिंपली मींस हम विद द हेल्प ऑफ दीज फोर एग्जांपल्स दैट आई हैव रिटन ऑन बोर्ड we can understand the state of action. Let us now read these examples. आइए हम इन examples को पढ़ते हैं. He learns English between 6 a.m. to 8 a.m. daily. Right? अभी मैं इस sentence में आने वाली verb को underline कर देता हूँ. जब हम इस sentence को पढ़ते हैं तो आइए इसका action का state क्या है वो देखते हैं. He learns English between 6 a.m. to 8 a.m. इस sentence को जो हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि ये जो action है ये एक ऐसे action को define कर रहा है जो कि habitually होता है, right? या रूटीन से होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक रूटीन को शो करने वाला वर्ब है। दिस सिंपली मींस कि ये जो वर्ब लर्न है यहाँ पर अभी रूटीन को शो कर रहा है, यानी कि ही लर्न्स इंग्लिश बिटवीन 6 एएम टू 8 एएम डेली। वो काम जो है डेली रूटीन से होता है, 6 से 8 के बीच में वो इंग्लिश को सीखता है। सो यहाँ पर जो है ये रूटीन से हो रहा है। सेकेंडली इसके अंदर हम ये देख पा रहे हैं कि इसके अंदर जो एक्शन है वो अभी स्टार्ट हो गया हमें नहीं पता चल रहा, वो कंप्लीट हो गया हमें नहीं पता चल रहा, क्या स्टार्ट होगा ये भी पता नहीं चल रहा। सो हमें यहाँ पर डिफाइन नहीं हो रहा है कि एक्शन का स्टेट है क्या, वेदर एक्शन इज कंप्लीट, विल स्टार्ट, इज गोइंग ऑन, कुछ नहीं पता चल रहा। दैट इज व्हाई वी कैन सिंपली से कि ये जो एक्शन है इसका जो स्टेट है वो इनडेफिनिट है, हम नहीं बता सकते कि क्या हो रहा है। सेकेंडली ये एक्शन केवल रूटीन को शो कर रहा है, राइट। सो जब कोई भी एक्शन रूटीन को शो करता है तो उसके अंदर हम फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म का यूज करते हैं। दैट आई विल टेल यू इन द नेक्स्ट सेक्शन, राइट। आइए अब हम सेकंड सेंटेंस को पढ़ते हैं। ही इज लर्निंग इंग्लिश, यहाँ पर द वर्ब इज लर्निंग, राइट। द वर्ब इज लर्निंग, आई हैव अंडरलाइन दिस वर्ब इज लर्निंग। अब वह इंग्लिश अभी सीख रहा है, राइट। सो आई एन जी फॉर्म मीन्स फोर्थ फॉर्म का यूज हम तभी करते हैं, कौन सी वर्ब्स के साथ, इज एम आर, वाज वर्ब, विल बी, शैल बी के साथ।
कब करते हैं? जब एक्शन जारी है, यानी कि ये कॉन्टिन्यूटी को दिखाता है, प्रोग्रेस को दिखाता है. सो द एक्शन इज इन कॉन्टिन्यूस स्टेट, राइट? सो ये कॉन्टिन्यूटी को शो कर रहा है, यानी कि एक्शन कॉन्टिन्यूस हो रहा है. सो ये कॉन्टिन्यूस का पार्ट हुआ, वो इंडेफिनेट का पार्ट हुआ. नाउ लेट अस मूव ऑन टू थर्ड एग्जाम्पल, थर्ड एग्जाम्पल. ही हैज लर्नड इंग्लिश, ही हैज लर्नड इंग्लिश. The verb is has learned. He has learned English, मतलब उसने English सीख ली है. यहाँ पर काम का स्टेट, एक्शन का स्टेट क्या है पता नहीं चल रहा. यहाँ पर एक्शन का स्टेट कॉन्टिन्यूस है, यानी कि एक्शन जो है अभी हो रहा है. एट द टाइम ऑफ स्पीकिंग द एक्शन इज टेकिंग प्लेस, अभी हो रहा है. फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मीन्स मेरा एक्शन चल रहा है. सो आई सिंपली से आई एम टीचिंग यू, राइट? बट इफ आई से आई टीच यू इंग्लिश, दिस एक्शन डज नॉट शो कॉन्टिन्यूटी. ये कॉन्टिन्यूटी नहीं दिखाता है. ये क्या दिखाता है? हैबिट दिखाता है. आई टीच यू इंग्लिश, मैं आपको इंग्लिश पढ़ाता हूँ, दिस इज माई हैबिट, और दिस इज एन एक्शन विच टेक्स प्लेस एट विच टेक्स प्लेस इन अ रूटीन, राइट? जो एक रूटीन में होता है. सो ये एक्शन कॉन्टिन्यूटी शो करता है, बट ये एक्शन जो है परफेक्शन को शो करता है. मीन्स एक्शन इसमें कंप्लीट हो गया है, एंड दैट इज वाई वी कॉल इट the part of perfect tense, right? So he has learnt English means usne English seekh li hai. Now he is able to write in English, speak English, right? For example, I have taught you this chapter. If I say I have taught you this chapter, I have finished this lecture, that simply means my teaching process is now over and I'm going to stop this class, right? So if I am teaching you means the action is going on. If I say I have taught you means the action is complete now, right? So has learned shows perfect tense. He has been learning English. Students, pay close attention to this kind of sentence. This sentence is much similar to this one. The only difference between these two sentences of time. ये दोनों sentences same है, क्योंकि इनका जो state of action है वो continuous ही है. क्या है? Continuity को ही ये शो कर रहा है. लेकिन इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब्स डिफरेंट यूज हुई है. देखिए, कॉन्टिन्यूटी के लिए हम आईएनजी फॉर्म यूज करते हैं, दोनों में यूज हुई है, बट यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब अलग है और यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब डिफरेंट है. सो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? एग्जाम्पल, आई एम लर्निंग इंग्लिश मीन्स अभी मैं सीख रहा हूँ, एट द टाइम ऑफ स्पीकिंग. बट इफ आई से आई हैव बीन लर्निंग इंग्लिश फॉर 3 months, व्हाट इज द डिफरेंस हियर नाउ? ओके, हियर आई नीड टू राइट फॉर 3 months. So students, if I say I have been learning English for 3 months, the only difference that I see in these two sentences is, इस sentence के अंदर कोई time नहीं दिया हुआ है, but इस sentence के अंदर एक time आया हुआ है. Otherwise, दोनों के action क्या show करते हैं? Continuity को show करते हैं. Means this sentence both show what? Continuity. दोनों का काम लगातार चल रहा है, हो रहा है at the time of speaking, but इसमें और इसमें डिफरेंस केवल इतना है कि इसमें टाइम आएगा, इसमें टाइम नहीं आएगा. यानी कि वो एक्शन जो कभी पास्ट में शुरू हुआ था और अभी भी चल रहा है, ऐसे एक्शन को परफेक्ट कॉन्टिन्यूस कहा जाता है. और क्योंकि इसके अंदर इसमें टाइम आ रहा है, तो इसकी हेल्पिंग वर्ब चेंज हो जाती है. इसके अंदर हैज, हैव और हैड का यूज होता है डिफरेंट टाइम्स के अंदर, यानी कि प्रेजेंट टेंस में हैज, पास्ट टेंस में हैड, फ्यूचर टेंस में विल हैव और शैल हैव का यूज होता है, राइट? सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन कॉन्टिन्यूस एंड परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस? Right, this is perfect continuous. So students, if somebody asks you what is the difference between continuous and perfect continuous tense, the answer is quite easy. You just need to say that there is a difference of time, right? Keval time ka antar hota hai. Main aapko padha raha hu, no time given. Main aapko subah se padha raha hu, time given, right? So when I say main aapko padha raha hu, I am teaching you. Aur jab main aapse bolta hu ki main aapko subah se padha raha hu, to I am teaching नहीं होगा, have been teaching होगा, right? हमें helping verb learn करनी है, and that is the thing I'm going to explain to you now. So students, here we have the present indefinite tense. So present indefinite tense क्या होता है? Identification of present indefinite tense is, this tense is used to express what habit, routine and universal fact. Right? There are some other things as well that this tense expresses. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, हम ये कंसिडर करते हैं कि ये हैबिट यानी आदत, रूटीन यानी जो काम रूटीन से होता है उसको, और यूनिवर्सल फैक्ट और यूनिवर्सल ट्रुथ, राइट, या परमानेंट ट्रुथ को ये शो करता है. इसका एक एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा, बट बिफोर वी मूव ऑन टू द एग्जांपल्स, लेट मी टेल यू अबाउट द स्ट्रक्चर. सबसे पहली चीज जो ये है कि आपको अगर टेंसेस को सीखना है, सो यू जस्ट नीड टू अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर ऑफ अ टेंस, राइट?
आपको उसका स्ट्रक्चर समझना है. प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस एक ऐसा टेंस है जिसका जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, राइट? बट आई विल ट्राई टू मेक इट क्वाइट इजीयर फॉर यू, राइट? सो स्ट्रक्चर ऑफ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस सेज कि अगर आपका सेंटेंस जो आप आपके पास जो सेंटेंस है अगर वो अफर्मेटिव है. अफर्मेटिव यानी कि डिक्लेरेटिव का एक पार्ट होता है. डिक्लेरेटिव सेंटेंस अफर्मेटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है. सो आपका सेंटेंस अगर अफर्मेटिव है तो अफर्मेटिव सेंटेंस में आप क्या करते हैं, आपको सिंपल एक चीज करनी है, वो ये है कि आपको सब्जेक्ट अगर आपका सिंगुलर है, राइट, तो आपने सिंगुलर वर्ब को यूज करना है. और इस टेंस में जो वर्ब यूज होती है वो है आपकी फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब, राइट? और सिंगुलर बनाने के लिए मैंने आपको पीछे बताया कि हम एस या ईएस उसमें लगाते हैं. फॉर एग्जाम्पल, शी सिंग्स अ सॉन्ग, राइट? हियर शी इज सिंगुलर सब्जेक्ट एंड सिंग हियर इज द वर्ब वी हैव एडेड एस टू इट एंड शी सिंग्स अ सॉन्ग एवरी मॉर्निंग, राइट? सो एवरी मॉर्निंग शी डज व्हाट शी सिंग्स अ सॉन्ग, राइट? सो यहाँ एवरी मॉर्निंग जो है वो दिखाता है कि ये काम रूटीन से होता है, राइट? आइडेंटिफिकेशन के अंदर आपको इसके कुछ एडवर्ब्स ऑफ फ्रीक्वेंसी आपको जो है मिलेंगे, वो एडवर्ब्स ऑफ फ्रीक्वेंसी आपके यही होते हैं जिसमें आपका डेली आता है, एवरी डे आता है, एवरी वीक आता है, वंस अ डे, ट्वाइस अ डे, राइट? आपका ऑफन आता है, ऑलवेज आता है. यही एडवर्ब्स ऑफ फ्रीक्वेंसी आपको सेंटेंस के एंड में दिखाई देते हैं और इन एडवर्ब्स ऑफ फ्रीक्वेंसी को देख के हम पता लगा सकते हैं कि ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का पार्ट है. सो नॉर्मली हम कह देते हैं कि हैबिट, रूटीन और यूनिवर्सल फैक्ट को दिखाने वाला सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है. अगर आपका सेंटेंस अफर्मेटिव हो, अफर्मेटिव सेंटेंस वो होता है जिसमें पॉजिटिवली आप किसी बात को कहते हैं, राइट? एन अफर्मेटिव सेंटेंस इज अ सेंटेंस दैट अफर्म्स समथिंग, दैट स्पीक्स और दैट टेल्स समथिंग पॉजिटिवली, राइट? सो आपका अगर सेंटेंस अफर्मेटिव है और आपका सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो आपने क्या करना है, आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करना है और उसमें आइदर एस और यस जोड़ देना है, लाइक दिस, राइट? अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल हो जाता है, आपका सब्जेक्ट अगर प्लूरल हो जाता है तो आप क्या करते हैं, अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल हो जाता है तो आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं. बिकॉज आई टोल्ड यू जस्ट अ मोमेंट अगो कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब इज अ प्लूरल वर्ब, राइट? अगर हमें उसको सिंगुलर बनाना था, हम ऐसे ही उसमें जोड़ देते हैं. सो अभी मैं आपको ये बता देता हूँ कि हमारे सब्जेक्ट सिंगुलर कौन कौन से होते हैं, राइट? आपका ही, शी, इट, ये आपके सिंगुलर प्रोनाउंस होते हैं, राइट? इसके अलावा आपका कोई भी नेम ऑफ पर्सन, नेम ऑफ प्लेस और नेम ऑफ थिंग आ सकता है जो एक हो. सेकेंडली आपके प्लूरल सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं, प्रोनाउंस में आपका आई, यू, वी और दे प्लूरल होता है. इसके अलावा आपके कोई भी ऐसे नाउंस जो एंड इस से मिलके बने हो या फिर एक से ज़्यादा जितने भी हो वो सभी आपके प्लूरल कहलाते हैं. सो आपका प्लूरल सब्जेक्ट के साथ आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं और सिंगुलर के साथ एस और यस ऐड कर देते हैं. नाउ इन केस इफ योर सेंटेंस गोज इंटरोगेटिव और नेगेटिव, व्हाट इफ योर सेंटेंस बिकम्स इंटरोगेटिव और नेगेटिव. अब इंटरोगेटिव और नेगेटिव सेंटेंस क्या होते हैं? एन इंटरोगेटिव सेंटेंस आस्क्स अ क्वेश्चन और अ नेगेटिव क्वेश्चन निगेट समथिंग, राइट? सो आपका सेंटेंस अगर नेगेटिव या इंटरोगेटिव हो जाता है तो आप एक चीज ध्यान रखें कि आपका नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंस कैन नेवर एवर बी फॉर्म्ड विदाउट द यूज ऑफ हेल्पिंग वर्ब. बिना हेल्पिंग वर्ब के आप कभी भी नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंस फ्रेम नहीं कर सकते हैं, राइट? जैसे कि हमने कहा शी सिंग्स अ सॉन्ग एवरी मॉर्निंग, वह रोज सुबह गाना गाती है. अगर हमें ये कहना है कि शी रोज सुबह गाना नहीं गाती है तो यहाँ पर खाली नॉट नहीं लगा सकते, शी सिंग्स नॉट नहीं करेंगे, हमें हेल्पिंग वर्ब चाहिए. कोई भी टेंस हो, इंडेफिनिट हो, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस हो, किसी भी टाइम का हो, प्रेजेंट का, पास्ट का, फ्यूचर का, नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए आपको हेल्पिंग वर्ब जरूर चाहिए, राइट? ये मस्ट हो गया आपके लिए हेल्पिंग वर्ब. सो अब हमारे इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? इस टेंस की हमारी जो हेल्पिंग वर्ब होती हैं वो होती है डू और डज, राइट? सो डू एंड डज हमारी इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है. सिमिलरली वी कैन सी कि डज में ईएस लगा हुआ है तो हम समझ सकते हैं कि ये सिंगुलर है और ये फर्स्ट फॉर्म है डू. डू की क्या फॉर्म्स होती हैं? तीन, डू, डिड, डन, राइट? सो डू अभी फर्स्ट फॉर्म है तो प्लूरल फॉर्म में है और इसमें ईएस जुड़ा हुआ है तो सिंगुलर हो गया. सो सिमिलरली हमने करना क्या है कि अगर हमें नॉट लगाना है तो हम क्या करेंगे, डज के साथ नॉट लगाएंगे अगर सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो.
और हम डू के साथ नॉट लगाएंगे अगर सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो. फॉर एग्जाम्पल शी डज नॉट सिंग अ सॉन्ग. अगर हम इसी सेंटेंस को ट्रांसफॉर्म करते हैं नेगेटिव में तो ये हमारा बनता है शी डज नॉट सिंग अ सॉन्ग, राइट. अगर हम इस सेंटेंस का इंटेरोगेटिव फ्रेम करते हैं, अब इंटेरोगेटिव का एक जनरल रूल हमारे पास ये होता है कि जो हेल्पिंग वर्ब हम सब्जेक्ट के बाद लगाते हैं, राइट, उस हेल्पिंग वर्ब को हम सब्जेक्ट से पहले ले लेते हैं, राइट. ये हमारा जनरल रूल होता है, उसके बाद आपके अदर पार्ट्स आते हैं, लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क लगता है. लेकिन अभी हम देखें, अगर इस सेंटेंस का हमें इंटरोगेटिव फ्रेम करना हो तो शी सिंग्स अ सॉन्ग एवरी मॉर्निंग, यहाँ पे कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है. लेकिन हमें पता है, इट इज अंडरस्टूड कि इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब डू और डज होती है. अब सिंगुलर सब्जेक्ट के हिसाब से डज का हमें यूज करना है, तो हम पहले क्या यूज करेंगे स्टूडेंट्स, हम पहले डज यूज करेंगे. एंड वी विल से डज शी सिंग अ सॉन्ग एवरी मॉर्निंग, अंडरस्टूड. और लास्ट में आपका क्या आ जाएगा, क्वेश्चन मार्क कर जाएगा, राइट. एक चीज यहाँ आपको समझनी है कि डू और डज का जैसे ही हम यूज सेंटेंस में करते हैं तो उसके बाद केवल फर्स्ट फॉर्म का यूज होगा, राइट. फिर उसमें हम एस और यस नहीं जोड़ सकते. सो यहाँ पर हमने स्टूडेंट सिंपल सा एक लॉजिक ये पढ़ा, आपका बहुत छोटा सा रूल है कि अफर्मेटिव सेंटेंस हो तो सिंगुलर सब्जेक्ट में एस और यस जोड़ो वर्ब में, अगर प्लूरल सब्जेक्ट हो तो केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रहने दो, राइट. यहाँ पे ये सिंगुलर प्लूरल सब्जेक्ट हो गया. अगर आपका सेंटेंस नेगेटिव या इंटरोगेटिव आपने फ्रेम करना है या फिर नेगेटिव या इंटरोगेटिव सेंटेंस आपको बनाना है तो आपने सिंपल क्या करना है, हेल्पिंग वर्ब जरूर होनी चाहिए. हेल्पिंग वर्ब डू डज होगी, यानी या तो आप डू नॉट बोलेंगे या डज नॉट बोलेंगे फॉर नेगेटिव सेंटेंस, और इंटरोगेटिव के लिए या तो आप डज पहले बोलेंगे या डू पहले बोलेंगे एज पर द सब्जेक्ट, राइट. सो स्टूडेंट्स विद दिस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हमने पढ़ लिया, अब हम बढ़ते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस की तरफ. सो स्टूडेंट्स नाउ वी हैव प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस. प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस क्या होता है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस शोज व्हाट कॉन्टिन्यूटी ऑफ एक्शन. ये हमें क्या दिखाता है, कॉन्टिन्यूटी ऑफ एक्शन, मीन्स एक्शन जो है वो प्रेजेंट टाइम में अभी चल रहा है, राइट. इंडेफिनिट आपको हैबिट, रूटीन, यूनिवर्सल फैक्ट दिखाता है. जबकि यूनिवर्सल फैक्ट का मैंने एग्जांपल आपको नहीं दिया था, मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ. जैसे कि द सन राइजेज इन द ईस्ट, राइट, एंड सेट्स इन द वेस्ट. सो ये सभी चीज़ें ऐसी हैं कि यूनिवर्सल फैक्ट है, यानी कि यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, ऐसा ही होता है. फॉर एग्जाम्पल लायंस डू नॉट ईट ग्रास, ये भी यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल ट्रूथ है कि लायंस जो है वो ग्रास नहीं खाते हैं. सो सच अ सेंटेंस इज कॉल्ड अ पार्ट ऑफ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, स्पेशली शोइंग व्हाट, यूनिवर्सल फैक्ट, राइट. सो आइए इस टेंस को हम पढ़ते हैं. प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में आपको कॉन्टिन्यूटी दिखाई जाएगी, मतलब निरंतर कार्य हो रहा है. अब उसमें आपके जो एडवर्ब्स, आपको जो वर्ड्स दिखाए जाएंगे आइडेंटिफिकेशन के लिए सेंटेंस में जो मिल सकते हैं वो क्या है, एट दिस टाइम, नाउ, दीज डेज. यानी कि जब ये वर्ड ऐसे सेंटेंस के एंड पे लगे होते हैं तो अक्सर हमें पता चलता है कि इस जो एक्शन है वो हो रहा है, राइट. सो इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर आपका होता है बड़ा इजी टेंस है ये वाला. इसका स्ट्रक्चर सिंपल ये है कि आपको इज एम आर, जो कि आपकी हेल्पिंग वर्ब है प्रेजेंट टेंस की, उसके साथ में आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी को लगाना है एंड योर सेंटेंस इज कम्प्लीट, राइट. फॉर एग्जाम्पल इसके अंदर, इस टेंस में एक चीज और है स्टूडेंट्स, आपको एक हैबिट और दिखाई जाती है इसके अंदर, एक ऐसी हैबिट दैट इज नॉट लाइकली टू बी करेक्टेड, जिसको हम सुधार नहीं सकते हैं, राइट. फॉर एग्जाम्पल माई डॉग इज ऑलवेज रनिंग आउट onto the road, right? मैंने इस सेंटेंस को बोला है कि मेरे डॉग की आदत है कि वो हमेशा सड़क पर भाग आता है, राइट. सो ऐसे सेंटेंस को, जो ऐसी हैबिट जिसको करेक्ट नहीं किया सकता है या जो कि एक बड़े नेगेटिव सेंस में हैबिट बन चुकी है, उसके लिए भी हम कॉन्टिन्यूस टेंस, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस का यूज कर देते हैं, राइट. सो अभी मैंने बोला कि स्ट्रक्चर इसका इजमार आई एन जी से बनता है. आप यू कैन फ्रेम इन न्यूमरस सेंटेंसेस, राइट. फॉर एग्जाम्पल दे आर selling books now, right? So at this time they are doing what, they are selling books, right? So अभी वो क्या कर रहे हैं, books को sell कर रहे हैं, बेच रहे हैं, right? अगर हमें negative बनाना है तो हमें already पता है कि negative और interrogative sentence without helping verb के नहीं बन सकता, इसकी helping verb SMR है. So हमने करना क्या है, हम helping verb के just बाद not लगा देते हैं, right? So they are not selling books now, right? This is the negative of this sentence. अगर हमें interrogative frame करना है तो हम क्या करेंगे, हम इस आर को सब्जेक्ट से पहले ले लेंगे, यानी हम क्या बोलेंगे, आर दे सेलिंग बुक्स नाउ. नाउ दिस सेंटेंस
has become interrogative और ये पूछ रहा है कि क्या वो बुक बेच रहे हैं, राइट? सो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ इंटेरोगेटिव सेंटेंस, राइट? सो इस तरीके से प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस सबसे ज़्यादा ईजी टेंस है. एंड यू मस्ट हैव सीन दैट पीपल इन इंडिया, दोज हु हैव नॉट गुड साउंड नॉलेज अबाउट इंग्लिश, दे आर इन द हैबिट ऑफ यूजिंग दिस टेंस अ लॉट, राइट? वो इसी टेंस का ज़्यादातर यूज करते हैं. आई एम स्पीकिंग, आई एम डूइंग, आई एम राइटिंग. बट मेक श्योर स्टूडेंट, दिस टेंस इज यूज वेन समथिंग इज टेकिंग प्लेस, राइट? अगर कुछ हो रहा है तब हम इसका यूज करेंगे, अगर हैबिट शो कर रहे हैं तो हम इसका यूज नहीं करेंगे. अगर हम हैबिट शो करेंगे कि वो किताबें बेचते हैं, ये उनकी आदत है, तो हम आर सेलिंग नहीं करेंगे, हम बोलेंगे दे सेल बुक्स, राइट? व्हाट विल से दे सेल बुक्स, वो किताबें बेचते हैं. एंड नाउ विल ऑल्सो नॉट बी यूज. नाउ क्या है? एडवर्ब ऑफ टाइम है, इसका यूज भी नहीं होगा, राइट? सो हमने कॉन्टिन्यूस टेंस पढ़ लिया, अब हम बढ़ते हैं परफेक्ट टेंस की तरफ. सो स्टूडेंट्स, परफेक्ट टेंस, present perfect tense shows what? Present perfect tense shows action which is complete, means वो सभी actions जो complete हो गए हैं उनको show करने के लिए किस time में? Present time में हम present perfect tense का use करते हैं. और identification इसकी होती है ऐसे action जो complete हो जाते हैं उनके अंदर recently, हाल ही में, presently, yet, अभी, still, अभी, अभी, never, कभी नहीं, ever, कभी, right, so far, अभी तक, ऐसे बिफोर, समटाइम्स बिफोर इज ऑल्सो यूज, बिफोर पहले आ जाता है इन सेंटेंसेस के अंदर, सेंटेंस के एंड में लगा होता है. सो वी जस्ट नाउ कंसिडर दैट दिस इज अ पार्ट ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. अब इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, राइट? वन मोर थिंग, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस ऐसे एक्शन को डिफाइन करने के लिए भी होता है जिसका टाइम नहीं दिया होता, मीन्स एन एक्शन विच कम्प्लीटेड बट द टाइम इज नॉट गिवन. फॉर एग्जाम्पल, आई से आई हैव passed MA, right? I want to say कि मैंने MA pass की है. Time is not given, that's why I have framed it into present perfect tense. But अगर मैं कह दूँ कि I have passed MA in 2015. अगर मैं ये कहता हूँ कि आई हैव पास्ड एमए इन 2015, देन दिस सिलेक्शन ऑफ हेल्पिंग वर्ब और वर्ब इज रॉन्ग, क्योंकि यहाँ पर एक्शन जो है 2015 में कंप्लीट हुआ, सो टाइम गिवन है. जब ऐसे एक्शन जिस जो कंप्लीट हो चुका है उसका टाइम गिवन हो तो वो प्रेजेंट परफेक्ट में नहीं जाएगा, दैट विल गो इन पास्ट इंडेफिनिट. सो हम इसको क्या करेंगे, इसको हम बोलेंगे आई पास्ड एमए इन 2015, ना कि हम बोलेंगे आई हैव पास्ड एमए इन 2015, राइट? सो ऐसा एक्शन जिसका टाइम नहीं दिया हो और वो कंप्लीट हो चुका हो उसको भी हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में ही रखते हैं, राइट? अगर टाइम दिया होगा तो हम उसको पास्ट इंडेफिनिट में रखेंगे, राइट? आइए हम इसके स्ट्रक्चर को पढ़ते हैं. इसका स्ट्रक्चर भी बहुत ही ज्यादा ईजी है. परफेक्ट टेंस के लिए जो हेल्पिंग वर्ब होती हैं वो हैज और हैव होती हैं, और उसके साथ हम V3 यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं. सो अभी आपको मैं बता देता हूँ कि हैज का जो यूज होता है वो सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए होता है, एंड हैव का जो यूज होता है वो आपका प्लूरल सब्जेक्ट के लिए होता है, राइट? सो अगर आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है तो आप हैज के साथ V3 लगाएंगे, प्लूरल सब्जेक्ट है तो आप हैव के साथ V3 लगाएंगे, राइट? और इन केस यू आर सपोज टू फ्रेम द नेगेटिव सेंटेंस, यू जस्ट नीड टू यूज व्हाट? हैव नॉट और हैव नॉट. फॉर एग्जांपल, आई हैव पास्ड एमए, आई विल से आई हैव नॉट पास्ड एमए. अगर मुझे इंटरोगेटिव फ्रेम करना है तो मैं क्या बोलूंगा? हैव आई नॉट पास्ड एमए, राइट? और मैं क्वेश्चन मार्क लास्ट में लगा दूंगा. मींस द सिंपल थिंग इज दैट व्हेनेवर वी फ्रेम इंटरोगेटिव सेंटेंसेस वी जस्ट डू व्हाट, वी टेक द हेल्पिंग वर्ब्स बिफोर द सब्जेक्ट एंड द इंटरोगेटिव सेंटेंसेस फॉर्म. इंटरोगेटिव सेंटेंस फॉर्म करने में केवल जो हमें डिफिकल्टी आती है वो इंडेफिनिट टेंस में आती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में, क्योंकि उसमें हेल्पिंग वर्ब हमारी विजिबल नहीं होती अफर्मेटिव में, और वो हमें अंडरस्टूड करनी होती है, अंडरस्टैंड करनी होती है, डू और डज, right? So with this we have understood this present perfect tense. Now let us move on to the last tense for this lecture. So students, here we have present perfect continuous tense. As I told you just a moment ago ki present perfect continuous aur present continuous mein difference keval time ka hai, right? So present perfect continuous tense aise action ko define karne ke liye use hota hai, an action that started in the past, jo kabhi past mein shuru hua tha and is still going on, abhi bhi chal raha hai present time mein, right? So the only
thing that is to be understood is that there is a time mentioned in this sentence, right? So टाइम जब भी मेंशन होगा उस टाइम से पहले या तो हमें सिंस लगाना है या हमें फॉर लगाना है, राइट? सो नाउ वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड हाउ, आई मीन वेयर वी शुड यूज सिंस और वेयर वी शुड यूज फॉर, राइट? सो सिंस एक ऐसे टाइम के लिए यूज होता है जिसे हम पॉइंट ऑफ टाइम कहते हैं, राइट? मीन्स इस टाइम को हम कैलकुलेट नहीं कर सकते, राइट? जबकि पीरियड ऑफ टाइम एक ऐसा टाइम होता है जो कि न्यूमेरिकल होता है, इसमें नंबर्स आते हैं, इसको कैलकुलेट किया जा सकता है, राइट? फॉर एग्जाम्पल जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, राइट? ये हमारे पॉइंट ऑफ टाइम है, इसके लिए हम सिंस लगाएंगे, सिंस जनवरी, फरवरी, राइट? जबकि अगर हम इस जनवरी, फरवरी को पीरियड में लेके जाएं तो ये ईयर्स में बन जाएगा, यानी कि टू ईयर, थ्री ईयर, फोर ईयर, राइट? वन मोर थिंग, आपका जो ईयर होते हैं जिस फॉर एग्जाम्पल 1989, 2006, राइट? ये आपके पॉइंट ऑफ टाइम है, तो ये आपके सिंस में आएंगे, जबकि आपका ईयर वाला टाइम जो है वो फोर में जाएगा, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, यानी कि एक क्या बन गया, एक पीरियड बन गया। सिमिलरली जनवरी, फरवरी, ये आपका पॉइंट हो गया, इसका पीरियड आपका बन जाएगा टू मंथ्स, थ्री मंथ्स, फोर मंथ्स, टेन मंथ्स, राइट? सिमिलरली आपका संडे, मंडे जो है डेज में आते हैं, तो ये आपका पॉइंट ऑफ टाइम है, संडे, मंडे, ट्यूजडे सिंस लगेगा, यहाँ पर आपका डेज आएगा थ्री, फोर, फाइव, एट, ट्वेंटी, हंड्रेड डेज, आपका फोर लग जाएगा। सिमिलरली आपका टू ओ क्लॉक, जो हिंदी में हम बजे वाला टाइम बोलते हैं, चार बजे, पाँच बजे, राइट? टू ओ क्लॉक, थ्री ओ क्लॉक, फोर ओ क्लॉक, ये सिंस में जाता है, आपका पॉइंट ऑफ टाइम होता है। जबकि आपका टू आवर्स, थ्री आवर्स, फोर आवर्स, एट आवर्स, टेन आवर्स, आवर्स वाला टाइम आपका पीरियड में जाता है, राइट? तो फोर लगता है इससे पहले। सिमिलरली आपका मॉर्निंग, इवनिंग, टुमारो, टुडे, टुनाइट, ऐसे सभी टाइम्स के लिए आपका सिंस लगता है, चाइल्डहुड, बर्थ, बचपन से, बर्थ, जन्म से, यूथ, जवानी से, राइट? एंड देन देयर इज समर, गर्मियों से, सर्दियों से, ऑल दीज टाइम्स आर रेफर टू एज पॉइंट ऑफ टाइम, और इनके साथ सिंस लगता है, जबकि इनके साथ फोर लगता है, राइट? सो स्टूडेंट्स, अब हम ये पढ़ेंगे कि इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। इसका स्ट्रक्चर सिंपल ये कहता है कि इसके अंदर आपने हैज या हैव में से एक चीज लेनी है, आइदर दिस और दिस अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट, राइट? इफ योर सब्जेक्ट इज सिंगुलर, यू चॉइस, यू चूज व्हाट हैज, इफ योर सब्जेक्ट इज प्लूरल, यू चूज व्हाट हैव। उसके बाद में आपने बीइंग का यूज करना है, एंड देन देयर गोज द फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब प्लस आईएनजी, यानी हैज हैव में से एक चीज का सिलेक्शन होगा, उसके बाद आप बीइंग लगाएंगे, और वी वन यानी जो भी एक्शन सेंटेंस में हो रहा है उसके अंदर फर्स्ट फॉर्म आईएनजी का यूज आप करते हैं, और जो टाइम उसमें मेंशन है उससे पहले या तो आप सिंस लगाएंगे या फोर लगाएंगे। एंड आई हैव टोल्ड यू कि आपने सिंस कहाँ लगाना है और फोर कहाँ लगाना है, राइट? लेट मी राइट एन एग्जाम्पल फॉर यू। आई हैव बीन वर्किंग on this project since 4 o'clock, right? So I simply want to say कि मैं इस project पे काम कर रहा हूँ चार बजे से। अगर मैं ये ना कहूँ कि मैं चार बजे से इस पे काम कर रहा हूँ, मैं केवल ये कह रहा हूँ कि मैं इस project पे काम कर रहा हूँ, तो ये tense किसमें चला जाएगा, continuous में चला जाएगा, और have been की जगह मुझे simple क्या use करना होगा, I am working, right? और उसके बाद मुझे सिंस और ये भी बोलने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। सो अगर मैं केवल टाइम ना बोलूं तो वो प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में जाएगा, और मैं बोलूंगा आई एम वर्किंग ऑन दिस प्रोजेक्ट। लेकिन क्योंकि मैं ये बोल रहा हूं कि मैं चार बजे से काम कर रहा हूं, सो व्हाट आई वुड से, आई वुड सिंपली से आई हैव बीन वर्किंग ऑन दिस प्रोजेक्ट सिंस 4 o'clock, राइट? सो यहाँ पे मेरा सब्जेक्ट प्लूरल है आई, तो मैंने हैव सिलेक्शन किया, बीन ऐसे कैसे लगाया, काम करना वर्क होता है, वर्ब है, उसको मैंने आईएनजी में कन्वर्ट कर दिया, और टाइम जो 4 o'clock है उससे पहले मैंने सिंस लगा दिया। ये मेरा सेंटेंस यहाँ पर कंप्लीट हुआ, राइट? अब आपने अगर इसका नेगेटिव फ्रेम करना है तो मैं क्या बोलूंगा, आई हैव नॉट बीन वर्किंग, राइट? सो हेल्पिंग वर्ब के बाद हमें नॉट बेसिकली लगाना होता है, सो आई हैव नॉट बीन वर्किंग। अगर मुझे इसका इंटरोगेटिव फ्रेम करना है तो मैं हैव को आई से पहले ले आऊंगा, एंड आई विल से हैव आई बीन वर्किंग, राइट? और लास्ट में question mark. So students, with this we have now understood how we can use the present tense. Ab isko behtar samjhane ke liye I'm just going to have a small exercise for you, right? So let's have an exercise to understand these present tenses better. So students, let us now move on to the last phase of this lecture.
And here I have written 5 sentences on board. The question says fill in the blanks with correct forms of verbs given in brackets, right? So in brackets there are some verbs given, so we need to choose the right form of the verb, okay? So we have the first sentence, light dash faster than sound, means we need to use the verb run. But which form of verb should we use, and in which tense should we use this verb run? Light runs faster than sound. If we say runs, this makes the perfect sense. Why? Because this sentence shows what? This shows universal fact, right? So it is a universal fact that light runs faster than sound, right? So here, because this sentence shows what? It shows universal fact. Universal fact. So for sentence, for a verb that shows universal fact, we use what? We use first form of the verb with plural subject and first and we add s or es to the verb when the subject is singular. So here the subject is singular, hence we are using what? Runs. Now let us move on to second sentence. You can see that the children dash near their house. We need to use what? We need to use play. So you can see, aap dekh sakte hain, when somebody says you can see, means the action is actually taking place at this time, right? So you can see the children are playing. You will say what? Are playing, because the action is taking place at the time of at the time, right? So the person says you can see ki aisa ho raha hai, so the children are playing near their house. So ye sentence continuity dikha raha hai, an action that is taking place. So for such an action we use what? We use present continuous tense, and present continuous tense says ki you have to use is, am, are, either is, either either is or M or R, right? So यहाँ children plural noun था, इसलिए हमने R का selection किया. Now let us move on to third sentence. Dash you dash in this house since 2007. सबसे पहली चीज हमने since को देखा, और since वाला time हमें पता है कि perfect continuous tense में ही होता है, जिसके अंदर action कभी past में शुरू हुआ था और अभी भी हो रहा है, right? यहाँ पर जो word this है, जो adverb of time this है, वो हमें क्या show कर रहा है? यहाँ पर जो this है, जो कि एडजेक्टिव का भी काम कर रहा है, दिस हाउस डेमोंस्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, प्रेजेंट टाइम को शो कर रहा है. सो वी जस्ट कम टू द कंक्लूजन, दिस इज अ पार्ट ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस, राइट? एंड व्हाट वी विल राइट, वी विल से प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस में हम हैज अ बीन आईएनजी का यूज करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज इंटरोगेटिव सेंटेंस, सब्जेक्ट इज यू, सो अकॉर्डिंग टू यू वी विल यूज व्हाट? हैव. सो हैव यू, देन वी यूज बीन एंड first form of the verb plus ing. So have you been living in this house since 2007? Kya aap is ghar mein 2007 se reh rahe hain? Now let us move on to question number 4. No, he is not telling a lie. He dash not dash this chair. No, he is not telling a lie. Nahi, woh jhoot nahi bol raha hai. He is not breaking this chair. Woh is chair ko nahi tod raha hai. Is it right sense? No. No, he is not telling a lie. He has not broken this chair. उसने ये chair नहीं तोड़ी है, वो झूठ नहीं बोल रहा है, right? So this is an action that has already completed. So he has not broken, means the action of breaking has already been over. कुर्सी टूट चुकी है और इसीलिए कोई ये कह रहा है कि वो झूठ नहीं बोल रहा है, ये कुर्सी उसने नहीं तोड़ी है, because action of breaking the chair is already complete. So this sentence goes into present perfect tense. So for present perfect tense we use has or have plus v3, right? Now we move on to the last sentence. He never dash anyone. So he never dash anyone. This sentence shows the nature of a person, means he never, insult is the verb that we are supposed to use. So he never dash anyone, he never insults anyone, right? When the nature or habit of a person is shown, we use what? Present indefinite tense. And present indefinite tense says if the subject is singular, use s or es to the verb. So he never insults anyone. This is the habit or the nature of a person, right? So students, with these 5 examples, right, we have understood the present tense, indefinite, continuous, perfect and perfect continuous, right? Now the thing is that the more you practice, the more you learn. So you need to first of all memorize the structures, right? Secondly, you just need to attempt as many exercises as possible, and you will see that you have you will find that you have learned to use the tenses, right? Not only in writing but also in speaking, and you will be able to frame your own sentences, right? So students, with this I come to an end, and very soon I'll be back with the second part of this video, in which we will be discussing what? Past tense.
Thank you very much for watching this video.